अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। गाइज़ आज का मेरा व्लॉग काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि आज जो है हमारी पार्टी होने वाली है। हम आज एक पार्टी करने वाले हैं, पता नहीं मैं आपको दिखा पाऊँगा कि नहीं, बस आप हमारे साथ बने रहिए। एक्चुअली मेरी बाइक सुबह सुबह स्टार्ट नहीं होती अच्छे से, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है ठंड की वजह से। फाइनली फिर आखिर ये स्टार्ट हो ही जाती है, लेकिन शोर बहुत ज़्यादा करती है। ये रही यहाँ की मस्जिद हमारी। गाइस अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और कुछ देना पड़ता है यार इसके लिए। अगर 50% मदद भी करते हैं, मतलब सपोर्ट करते हैं, तो 50% अजीब अजीब बातें करते हैं। ये क्या कर रहा है, पागल हो गया है, टाइम पास कर रहा है, कुछ नहीं है। ये सब सुनना पड़ता है हमें। बस 10 दिनों की बात है, 10 दिनों तक, 10 दिनों के अंदर अंदर हमारी बाइक हमारे पास होगी। अभी हमें फिर से बाइक के पास जाना है, इसके बाद सीधा शोरूम में जाएंगे हम। मेरी बाइक वहाँ पर अवेलेबल नहीं है, लेकिन हमारे पास दूसरी बाइक भी आने वाली है, पल्सर 220। तो आज हम उसकी बुकिंग करेंगे और मैं भी अपने वाले को थोड़े से पैसे दूँगा। तो देखते हैं, उन्होंने बोला 4 दिन के अंदर अंदर बाइक आ जाएगी। इसलिए मैंने आपको 10 दिन दे दिए, 10 दिन के अंदर अंदर बाइक लाऊंगा। अभी हो चुका है। अभी क्या बताऊँ यार, आपको बहुत सारा काम बात किया। अभी जो हमारे मतलब रिश्तेदार में पास हुआ है ना 12th में, उनके घर भी जाना है, मिठाई ले जानी है। पता नहीं यार, 10,000 तो गियो, 10,000 गियो हमारे जेब से गियो। तो हुस्नों मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने बोला इससे 50 रुपीज़ का डालो। अरे बाप रे यार, इतना जैम। इससे पूरा खुदा करके हमारे पास बाइक है। एवेंजर 220 माने की पता नहीं। बहुत ही ज़्यादा काम है मेरी माँ, समझने की कोशिश करो। माइक बस मैं ऑर्डर करूँगा गाइस। मैंने माइक ऑर्डर की थी लेकिन नहीं आ रही है, इसीलिए थोड़ा सा वॉइस ख़राब आएगा मेरा, तो इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ कि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। क्योंकि घर में भी आप बोर हो रहे थे, मैं भी बोर हो रहा था वीडियो बनाते बनाते। तो गाइस अभी हम सीधा वहाँ में एंट्री लेते हैं। गाइस ये आस्थान शरीफ है, यहाँ पे हम इसे कश्मीर में बोलते हैं डगमोज। यहाँ पर अगर आप में से कोई आएगा तो उससे एक ही रिक्वेस्ट है कि यहाँ पर तेज़ ना चला करें, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं जो मतलब कभी किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किए। और डेंजरस रोड है, तो डेंजरस किस हिसाब से, अगर आप एहतियात से चलोगे तो कोई मसला नहीं है, अगर आप पास चलोगे तो कुछ भी हो सकता है। गारंटी नहीं है कि आप सही सलामत हो।
का रोड। यहाँ से मैं ननिहाल भी जाता हूँ, यहाँ से राइट ले। अभी हम थोड़ा अपना बाइक को पेलते हैं और क्या करें यार, 90+ हम क्रॉस नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर ब्लाइंड कर्व है यार, बहुत ज़्यादा कर्व है यहाँ पे। ट्रैफिक भी बहुत ही ज़्यादा है, ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है लेकिन कर्व जो होता है वो ब्लाइंड है यहाँ पे। तो मैं 90+ नहीं जा सकता हूँ, मैक्सिमम मैं अगर मैं जाऊँगा तो 100 जाऊँगा बस। यहाँ पर मैं क्या करूँ, आप ये खुद बताइए। तो यहाँ पर इतना सारा ब्लाइंड कर्व है, तो मैं यहाँ पर कैसे 100 जाऊँ? पता नहीं सामने गाड़ी होगी क्या होगी, पता नहीं कहाँ से चलते हैं लोग, फिर एक्सीडेंट ऐसे ही हो जाता है। और मेरे पास हेलमेट के अलावा कोई सेफ्टी है ही नहीं। तो बस मैं अभी पहुँचा हूँ अपनी डेस्टिनेशन पर, बस अभी 10 मिनट लगेंगे और तो गाइस मैं पहुँच चुका हूँ ननिहाल। अब हम इंशाल्लाह अभी क्या मज़ा कर रहा था। तो गाइस आज का वीडियो मैं इधर ही एंड करता हूँ क्योंकि अब यहाँ पर भी थोड़ा सा काम है, वो ख़त्म करते हैं और पार्टी वार्टी करते हैं। तो इंशाल्लाह अब हम कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आज का वीडियो कुछ खास नहीं होगा क्योंकि आज मुझे पता नहीं कि कैमरा मैंने कैसे रखा है, माइक कैसे रखी है। तो इंशाल्लाह हम कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।